जब से कोकाटेल बेबी को स्प्लिट लेग्स हुए हैं, मैंने रबर बैंड की बहुत कोशिश की कि मुझे अच्छा वाला रबर बैंड मिले जो कि स्मॉल साइज़ में हो। बहुत जगह पे घूमने के बाद मुझे एक पैकेट मिला जिसमें बहुत सारे मल्टी कलर के रबर बैंड्स थे जो इसके पैरों में प्रॉपर फिट आ रहा था। दूसरे रबर बैंड फिट नहीं आ रहे थे। इसे इसमें चलने के लिए और खड़े रहने के लिए तकलीफ़ हो रही है, बट मैं कुछ कर नहीं पा रही हूँ क्योंकि मुझे इसके पैर सीधे करने हैं, तो मुझे इसे इसी तरीके की हेल्प करनी होगी। तो बेचारा ये गिरते जा रहा है, बट पूरी कोशिश कर रहा है कि ये अपने पैरों पे खड़े रह सके।